नमस्कार आपण मैंने देखुंट मुद्दा मु मोनिका स्वागत करुच्ची। मध्यप्रदेश राजस्थान और केरल बा अन्य राज्यों जो भली ढंगरे 22 जन शिशुंकर मृत्यु घटला ताकू नेकी गोटे बड़ चिंता प्रकाश पाइला विभिन्न स्तर में कफ सिरप व्यवहार को नहीं। कारण कफ सिरप को व्यवहार करी सेमानकर मृत्यु घटिला। बड़ कथा होची नहीं WHO निश्चित भाव प्रश्न उठाइले जे कौ परिस्थिति से मृत्यु है। सेपटे देखा ड्रग्स कंट्रोल जर्नल ऑफ इंडिया से सीधा सड़क राज्य और केन्द्र शासित अंचल गुड़ी को गाइडलाइन जारी कले। प्रत्येक राज्य सरकार को याकू नहीं गाइडलाइन जारी करागला एवं ड्रग्स डिपार्टमेंट मध्य सतर्क हेले एक्शन मध्य नियागला। ये तमाम प्रसंग भितर आज जहाँ डेवलपमेंट सामना को आसूची जे 5 वर्षर कम बयसर पिलांक पई कफ सिरप जुक्तियुक्त व्यवहार उपरे केंद्र सरकार पक्षर गुरुत्वारोप करा जायछि। याकू नहीं देखिबा प्रसंग जे घरे घरे खू खू शिशु को सतर्क। तेज बर्तमान जदि देखा पाग बदलुची परिवर्तित पाणीपागरे पिलामानकु बेसी ठंडा ज्वर काश सर्दी होबार संभावना भी यथेष्ट अधिक थाए। कारण जिते वर्षा ऋतु जाऊँगी शीत ऋतु आसूची ए आरंभ समय अनेक पिला घरे घरे ठंडा ज्वर काश सर्दी एसबू पड़ा स्वाभाविक कथा। किंतु याकू नेकी जेतेबेले आपण माने डाक्तर पाखक जाउछंती एवं डाक्तर को कहउछंती जे पिला को एते सर्दी होइछि बा काश होइछि कफ होइछि डाक्तर किछि औषध प्रेस्क्राइब करूछंती एवं ताकू आपण पिला मान को देउछंती ताहा कोट ना कोटी पिलांक पे विपद साजुछि एवं पिलांकर मृत्यु होइछि। तो एभली परिप्रेक्षी आमे करिबा कोन ताकू नेकी जदि देखिबा आज गोटे बड़ डेवलपमेंट सामना को आसूची। 5 वर्षर कम बयस पिलांक पे कफ सिरप जुक्तियुक्त व्यवहार उपरे सरकार पक्षर गुरुत्वारोप करा जायछि बा सरकार एहा उपरे दृष्टि दैछन्ते एवं कहिछन्ती केंद्र स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय पक्षर समस्त राज्य एवं केंद्र शासित अंचल गुडी को गाइडलाइन बा परामर्श जारी करा जायछि। ए परामर्श रे पिलामानक पे कफ सिरप विचारपूर्ण भाव में लेखिबा एवं बंटन करिबा सुनिश्चित करबा को गुरुत्वारोप करा जायछि। पिलामानंकरे अधिकांश काश रोग एवं स्वयं सीमित यह होता है। प्रायतः औषध हस्तक्षेप बिना यह समाधान होता है। 2 वर्षर कम बयसर पिलामानंको काश ठंडा सिरप देबा उचित नुहे। तेणु पिलामानंकर ये जो ठंडा ज्वर काश रोचे ये साधारणतः किछि समय नहीं थाए भल हेबा पई किंतु आपण संगे संगे डाक्तर पाखु जिबे एवं संगे संगे डाक्तर को परामर्श बा डाक्तर को कहिबे जे कोन प्रकार औषध दियंतु शिशुटी यथाशीघ्र भल हो ताहा गोटे प्रकार जुक्तियुक्त नुहे। एथिबे अनेक किछि घरोई उपचार रही आयुर्वेदिक उपचार भी रही ए सब को आपण प्रिफर करंतु अभिभावक हिसाब रे ताहा निश्चित गोटे बड़ परामर्श रहिबो। ए बाबद में अधिक आलोचना करिबा जे किभली शिशु को सतर्कता मूलक गाइडलाइन केंद्र सरकार पक्षर जारी करा जायछि। आम सहित डाक्टर धनेश्वर बलियार सिंह जोड़ी होउछन्ति आयुर्वेदिक विशेषज्ञ। सर आपनको स्वागत करुछि आलोचना परिसर को। सर बड़ कथा होछि जे कौन शिशु को संगे संगे ठंडा ज्वर सर्दी होछि जेतबे हम संगे संगे डाक्टर पाखो पळै जिबा उचित कि शुणु शिशु मान को ठंडा काश टे बड़ मान अपेक्षा शीघ्र हुए पागरे साधारणतः टे बड़ मान अपेक्षा इम्यूनिटी टे कम थाए रोग प्रतिरोधक शक्ति टे कम थाए। कि पाग बदला संगे संगे आम यहीटा गोटे साधारण प्रक्रिया शीत जीव खरा आसब ग्रीष्म जीव शीत आसब ये जो प्रक्रिया ऋतु संधि गुड़ाक साधारणतः जो पृथ्वीर पृष्ठ जलवायु परिवर्तन आसे से परिवर्तनटा मनुष्य शरीर देखा दिए एवं यही तजनित समस्या आम मानक उपरे परिलक्षित हुए। शिशु मान क्षेत्र में यहाँ साधारण बेसी परिलक्षित हुए ठंडा काश शिशु मान हुए किंतु ता नुहे जे हठात गोटे शिशु को ठंडा काश खू खू हेले आम ताको जाकि डाक्तर पाखे नहीं आम चिकित्सा करवा हठात नहीं जा उचित नुहे। बिल्कुल आमे आमर परिवेश आमर घर ही परिवेश यथेष्ट उपचार अच्छी। बिल्कुल ये गोटे गुरुत्वपूर्ण कथा कहले आम जगन्नाथ संस्कृति ये संस्कृति कहूँ जिते जगन्नाथ को ज्वर होता है आपन मन थी आम संस्कृति आम आयुर्वेदिक उपचार करूँ ताद्वारा प्रभु सुस्थ होती। जितेबाला आम संस्कृति कहूँ आयुर्वेदिक को प्रिफर करने आयुर्वेदिक उपशम आमको निहाती आवश्यकता रोचे। वर्तमान परिप्रेक्षी जो भाव में एंटीबायोटिक डोज नेउछे विभिन्न प्रकार हेवी डोज नेउछे एलोपैथिक यूज करुचे एभली परिप्रेक्षी में आयुर्वेदिक उपचार केते जुक्तियुक्त शिशु एवं कौन से व्यवस्था रही। मैडम प्रथम कथा हूँ गोटे
भाइराल फीवर जो होची ऋतु परिवर्तन जनित तेणु कौन सी भाइराल फीवर तो 4-5 दिन 5 दिन 7 दिन पीरियड भितर तार स्वतः प्रभुत्व भाव भल हो जाए से आम कौन से आंटीबायोटिक बा कौन से औषध देवाई जो 3-4 दिन बा कि दिन समय लगे तार इनक्यूबेशन तार पीरियडटा हो पीरियड भितर ही तार ऑटोमेटिक तार भल हो कहीं भाइरस फीवर भाइराल डिजॉर्डर समय होटा किंतु से समय भितर आमे आमे ताको किछि घरोई उपचार दे परिबा जथा गोटे शिशु को ठंडा है आम घरे सोरिष तेल रसुण अच्छी आम फुटे शिशुर छाती रे हल्का मसाज कर कले तार ताको उपशम घर घर तुलसी गछ अच्छी तुलसी पत्र महू भी ताको आम चटाई पार आजिकल तुलसी गछ मान तुलसी पत्र रसर ड्रप भी मिलूँ बिल्कुल ताको आम दे पारिबा आमर बासंग उपर भी विभिन्न प्रकार बासंग बासा स्वरस बासार अवलेह अच्छी ताको दे पारिबा एवं आजिकल आपण मान जान जान घर तार इम्यूनिटी वृद्धि संगे संगे आम च्यवनप्राश दौचे विभिन्न प्रकार अवलेह दौचे या आम दे पारिबा घरे उपचार हिसाब से अधिकांश आम स्थल में देखा मिलूँ अभिभावक मैंने गोटे प्रकार पेसेंस रखुना धैर्य रखुना कारण शिशुटी को थंडा ज्वर काश सर्दी है आपड़ जमी कहले तुलसी पत्र महू कथा कहतु कि च्यवन प्लास कथा कहतु अन्य आयुर्वेदिक उपचार गोटे समय सापेक्ष अनेक दिन लगी था ये सुस्थ होगापी शिशुटी को किंतु अभिभावक क्षेत्र में से धैर्य देखा मिलूना से सीधा सलख डॉक्टर पाखु जाऊँच आंटीबायोटिक डोज दौरान गोटे दिन भितर शिशुटी सुस्थ हो जाता केते दूर युक्तियुक्त ए बाबद में अधिक आलोचना आम सहित प्रोफेसर डॉक्टर श्रीकांत धर जोड़ी होती भेषज विशेषज्ञ सर केमती देखुं कारण आज केंद्र सरकार पक्षर जो भाव गुरुत्वारोप कर 5 वर्ष पर्यंत जदि शिशु को आपण कौन प्रकार घरे उपचार को प्रिफर करूँ संगे संगे आप कफ सिरप दिंतु ना पूर्व 2 वर्ष बारण कर बर्तमान 5 वर्ष यहाँ बारण करमती देखुं आप अभिभावक क्षेत्र में आपड़ तो अनेक अभिभावक भेटुवे केमती देखुं भितर कौन इच्छा रोचे जो शिशुटी को ठंडा ज्वर काश सर्दी होची आसिक फर्स्ट आपण सहित आलोचना करमती देखुं देखो बर्तमान जमी सार कहते बर्तमान मुख्यतः जो सीजनल चेंज होची मुख्यतः एटा गोटे भाइराल भूताणु जनित समस्या जो कि खास सर्दी तंटी दरद नाक बंद हवा निश्वास नबार असुविधा ये सब लक्षण देखा जाए बेले बेले ज्वर देखा जाए जोटा आम फ्लूर सिम्पटम्स बोली मुख्यतः कही था आई सीजन एटा बहुत बेसी देखा जाउची कारण बहुत सीजनल चेंजेस होची तुहाकु तुहा वर्षा होची खरा वर्षा ता सहित ह्यूमिडिटी अधिका रोची तेणु भाइराल इन्फेक्शन बेसी होवार संभावना थाए ता सहित लक्षण गुड़िक अधिका रोची सबुठु बड़ चिंतार कारण विगत किछि दिन भितर आपण जानिथिबे कफ सिरप जनित जो छोट छुआ मान मृत्युवरण करता जो डीईजी कि एथिलीन ग्लाइकल साधु व्यवसायी मैंने से मिसई जहाँ फल छोट छुआ मैंने मृत्युवरण करते कारण बॉडी सरफेस एरिया कम एवं एटा किडनी पाई टॉक्सिक तेणु बर्तमान केंद्र सरकार तापरे कटकणा करचंती एवं कफ सिरप जमी आप आगु भी जानते 2 वर्ष तलू शिशु मान कफ सिरप दबारे निहाती कटकणा रहा दरकार अच्छी डाक्तर परामर्श अनुଯାयी नवा दरकार अच्छी 5 वर्ष कम शिशु को निहाती पक्षे भी जिते कटकणा भितर रखिए सेते भल कारण यह जदि आपणकर किडनी उपर अफेक्ट करे किडनी फेलियर होवार संभावना था जो छोट छुआ मैंने मृत्युवरण करते पुणी मुझे कही रखा चाहूँगी जे डाइथेल ग्लाइकल जोटा ता भितर कंपोजिशन थिला कि एथिलीन ग्लाइकल जोटा कि नॉर्मल कंपोजिशन गोटे कफ सिरप रो नुहे नॉर्मली जो कफ सिरप दिया जाए एगुड़िक रहिबा कथा नुहे मात्र पॉइंट जो भली भाबरे आपण जेमते कहले जे डीजी एवं एजी उच्च स्तर रे रहितला कोन नॉर्मली सबु कफ सिरप रे तार प्रयोग बा तार मान सेतिक रही था कौन सी भी कफ सिरप रे से मान न था नॉर्मली 0.1% होची तार मात्रा जोटा बॉडी टॉलरेट करिवो जेतु छोटो छुआ मानकर बॉडी सरफेस एरिया कम ओजन कम थाए तेणु तांको पई एटा बेसी घातक हुए तार किडनी फेलियर हुए जो कोल्ड ड्रिप आपण कहउछन सातरे पाखापाखि 46% पर्यंत ए डीईजी मात्रा पाइथिला जोटा कि आपण नॉर्मली ग्लिसरीन तार कंपोजिशन रहिबा कथा जोटा कि टॉक्सिक नुहे किंतु जो माने असाधु व्यवसायी से माने ता भितरे सेई सस्ता रे मिले बोली डीईजी किमा डीजी जो आप कहते सेटा को मिसई था जहाँपाई स्वास्थ्य पक्षे क्षतिकारक तेणु डाक्तर परामर्श अनुଯାयी जदि आप नेबे जदि निहाती दरकार थी आप जमी आगु कही जो लक्षण गुड़िक आपंकर ठंडा हेले हुए नाकरू पानी बाहर ठंडा हवा तंटी दरद हवा खास हवा केवल छोट छुआ मान साधारण अभिभावक टे सी आपण पाखक जीव आपण ही प्रेस्क्राइब करेंगे आपड़ जिते से कफ सिरप प्रेस्क्राइब करुँच अभिभावक निश्चिंत मेडिसिन स्टोर से कफ सिरप नेब तेणु ए क्षेत्र में डाक्तर भूमिका को आप
केमती देखुछंती देखो से जमी सार कहते जो क्षेत्र में निहाती दरकार नहीं छोट छुआ मान यूजुआली दि जाए नहीं जिते बड़े लक्षण गुड़िक बेसी हम जमी बर्तमान परिस्थिति में प्राय आप देखुए दिल्ली में हूँ तमिलनाडु में H3N2 जो इन्फ्लुएंजा संक्रमण बहुत अधिका होची सीजनल वेरिएशन लगी जार लक्षण गुड़िक बहुत दिन पर्यंत खास रोचे केवल दिने दि दिन ना तार इंक्यूबेशन पीरियड 1 ରୁ 2 दिन तापर 5 ରୁ 7 दिन पर्यंत कि गोटे सप्ताह पर्यंत लक्षण गुड़िक रोचे स्पेशली सोर थ्रोट और खास रोचे से क्षेत्र में कहुच्छे जदि आप गोटे दिन घर चिकित्सा माध्यम लक्षण गुड़िक उपशम होना आप डाक्तर परामर्श नियंतु डाक्तर चेस्ट को एग्जामिन करती पेशेंटर सिम्पटम्स देखती आम आगु भी कहीचु जो निश्वास नबार असुविधा होची धई सई होची रेस्पिरेटरी डिप्रेशन होची कि छाती गुड़िक बेसी निश्वास प्रश्वास असुविधा होची छोट छुआ मानकु किंबा बड़ मानकु जेतेबेले निश्वास नबार असुविधा होची सेतेबेले आपण निश्चय डाक्तर परामर्श नियंतु सेही क्षेत्र में आपन कफ सिरप सहित ब्रोंकोडायलेटर मध्य दरकार पड़ी पारे बेले बेले नेबुलाइजेशन छोट छुआ मानकु दिया जाए तेणु डाक्तर परामर्श अनुसार आपण जदि चिकित्सा नेबे जो औषध गुड़िक कौन भी साइड इफेक्ट ना कि जहाँ तदनुजाई उपयोगी से डाक्तर को परामर्श जाने आप निश्चय से सठिक ओभर दि काउंटर ड्रग नापी सरकार निश्चय मना कर तेणु आप न जाणी कौपाई खास होता भाइराल इन्फेक्शन कि बैक्टेरियल इन्फेक्शन कि आप स्पाजम होची यूजुअली छोट छुआ मान कौन हुए जिते ठंडा हुए कि सर्द हुए से ब्रोंकोस्पाजम हुए जोटा कि आम ब्रोंकियोलाइटिस को कि आजमा भाया सिम्पटम्स हुए से क्षेत्र में नेबुलाइजेशन दि जाए कि से भाया ब्रोंकोडायलेटर दि जाए जोटा कि खास को उपशम दि जाए रादर दान कफ सिरप से डाक्तर परामर्श अनुसार नवाटा निहाती जरूरी अच्छी डाक्तर माने भी ए दिगरे सचेतनता रहिबार आवश्यकता रहुची 5 वर्ष कम बयस पिला माने जेतेबेले जाउछंती तांका अभिभावक माने तांको कफ सिरप बदल रे आउ कोन विकल्प व्यवस्था होई पारिबो से बाबद रे प्रेस्क्राइब करिबार आवश्यकता रहुची आम सहित आयुर्वेदिक विशेषज्ञ डॉक्टर धनेश्वर बलियार सिंह जोड़ी लगातार भाव में सर जमती मुझे किसी समय पूर्व कहती आम जगन्नाथ संस्कृति कहूँ जे आयुर्वेदिक उपचार ही सर्वश्रेष्ठ माध्यम तेणु एभली परिप्रेक्षी गोटे धैर्य पेसेंस रहुनी अभिभावकों से सीधा सड़क कम दिन में केमती शिशुटी जल्दी शीघ्र भल हो शिशुटी जो भाई स्तर में रही देखिक अभिभावक ने टेंशन हो जाती चिंतित हो जाती एंटीबायोटिक को प्रिफर कर हाई डोज को प्रिफर कर सांगे सांगे एलोपैथी को प्रिफर कर एभली स्थल में आपण परामर्श कौन रही से अभिभावकों को मैडम बर्तमान आमे आमर सब माइक्रो फैमिली आम छोट परिवार सीमित क्षुद्र परिवार पहुँच माइक्रो फैमिली से आम माइक्रो फैमिली आम पहुँचे जो बाप माँ आजिकल गोटे छुआ जब तार कौन सी गोटे रोग है आम ओभर पैनिक हो जाऊे जदिओ जानूचे आम थंडा काश एटा 5 दिन 7 दिन भीतर एटा भल हो स्वतः ही भल हो किसी माने विशेष उपचार भी दरकार नहीं किंतु से क्षेत्र में आम जो अत्यधिक पैनिक होगी बेले बेले माने गार्डियन माने मुरई मैंने जाकि डाक्तर मान को ओभर प्रेसराइज करती नाई कि दिनक भितर भल हम किंतु जोटार मिनिमम 5-7 दिन भीतर भल हवा कथा सेटा आप जहाँ करूँ जिते एंटीबायोटिक दिखाँ जहाँ करूँ जे यहाँ जे गोटे दिन भितर भल हवा एटा संभव होनी सार जो कहते हाँ ताकर जदि कंडीशन अच्छी जे तार ब्रोंकोस्पाजम होची तार निश्वास नेबार कष्ट होची बार एक्सेस कफ रही से क्षेत्र ताकू आमर आम ताकू निबुलाइजर दे पार ऑक्सीजन दे पार अन्य तार जो इमरजेंसी ट्रीटमेंट आम कर किंतु तो आरंभ क्षेत्र में थंडार प्रथम अवस्था आम टे आप जो अच्छी टे खुँ काशला मैंने आप गार्डियन मैंने ओभर पैनिक होता हवा उचित नुहे सेटा टिके आजिकल जो मानकर आपंकर टिके थंडा काश हेले सामान्य ज्वर भी रही एगुड़ा तो सब आम आमर निजे घरे ही चिकित्सा हिसाब से आम मैनेज कर आम तो गोटे माने एते ओवर पैनिक न अभिभावकों को ये परामर्श निश्चित भाव में पारे जे सबू थंडा ज्वर को कौन प्रकार एलोपैथिक औषध कौन प्रकार औषध द्वारा भल हवा अपेक्षा आपड़ टे अपेक्षा करूँ कि आयुर्वेदिक उपचार को भी आपणातु देखिए निश्चित भाव में भल हो कौन सर उपचार रही मैडम आम आमको टिके आगुरी कही जे जदि मनकर शिशुटी श्वासकोश नबार कष्ट होची आपण घरोई उपचार होची आपण रसुण माने सोरिष तेल रसुण फुटेकी चेस्ट मालिश करेंगे बा कैंफर कर्पूर टिके देवे आलती कर्पूर मिसेकी मालिश करेंगे सेटा तार ब्रोंकोडायलेटर साहाय्य करेंगे कफटा छिंडेब और श्वास नबार साहाय्य कर
आउ खाଇବା हिसाब रे आमे तो तुलसीर जो कहते तुलसी महू आमे देई परिबा 5 बुंदा ता बयस जे 5 रु 10 बुंदा पर्यंत आमे ताको देई परिबा दिन को 6 घंटा रे थर लखा आमे ताको देई परिबा आउरी माने आमे अत्यधिक जदि माने कहउची हमर धरंतु अछि सिद्ध मकर ध्वज को आमे टिकिय महू संगे रे 60 मिलीग्राम महू संगे ताको चटई परिबा एवं ताकू आमर तुलसी बासंग उपर बासंगर स्वर अच्छी बासंग पत्र रसटा को आम देपर महू सांगे नचेत बासंगर अच्छी कफ सिरप तार प्रिपारेसन अच्छी ताकू भी आम देपर आम अच्छी गोटे कंटकार बलेह अच्छी कंटकारी उपर सेटा भी ताकू आम तार सिरप अच्छी एवं ताकू तार अबलेह भी अच्छी आम छुआ को चटई पार 5 वर्षर कम पिला देई परिबा ज्वर जदि रहुछि आ कोन कोन आमे देई परिबा आयुर्वेदिक माध्यम रे ज्वर होछि हमर ज्वर पई आमे ताकू देई परिबा तो मुझ कहतिले हम गोटे लक्ष्मीविलास आसुची सिद्ध मकर ध्वज आसुची ताकू आमे 64 मिलीग्राम बा 60 मिलीग्राम रे आमे ताकू देई परिबा चटई परिबा ताकू छुआ को अर्थात आमरी हांडी साड़े आमरी रोसे घरे एमिति द्रव्य रही जहाँ को आम व्यवहार करिकी आम शिशु को सुस्थ करि परिबा एवं आमे मध्य प्रदेश राजस्थान केरल रे जो भले दृश्य देखिले ताहा वास्तविक दुर्भाग्यजनक तेणु एभली स्थिति को बर्तिबा पई कि आमे शिशु को निश्चित भाव घरे उपचार को भी आपणे परिबा सर डॉक्टर श्रीकांत धर आपण पाखु आसे चाहिए जे अनेक अभिभावक आपण पाखु आसुथिबे आपण भेटुथिबे प्रत्येक दिन सेमाने जेतेबेले आसुछंती छोट छोट शिशु को नेकी सेमान भितर जो भली भाव में भावना आपण देखुंती जे शीघ्र शिशुटी सुस्थ हो जाओ शिशुटी बहुत कष्ट पाउछि चिंतित जो प्रक्रिया देखुं से भले स्तर में गोटे डॉक्टर कौन कौन परामर्श होगा उचित प्राथमिकतार अभिभावकों को केमती कौन सचेतन करेंगे और यापर शिशु को औषध देवे देखो आगु भी सार भी कहते मुझे कही एबेर जो सीजनाल फ्लू होची एटा मुख्यतः भूताणु जनित एवं भूताणु जनित समस्या आगु आम जाचे एटा 2 ରୁ 4 दिन कि मैक्सिमम गोटे सप्ताह भितर स्वतःप्रवृत्त भाव ठीक है जाए जितेबाला आम इम्यूनिटी ठीक थाए छोट छुआ मान क्षेत्र में इम्यूनिटी मुख्यतः कम थाए से प्रोलंग हबार संभावना थाए द्वितीय जिनस एवं जो सीजनाल फ्लू होची आपड़ देखु विभिन्न राज्य में दिल्ली कहतु तमिलनाडु कहतु कि अन्य राज्य गुड़ाक H3N2 इन्फेक्शन रोची जोड़ा कि प्रोलंग इन्फेक्शन रोची 2-4 दिन पर्यंत ज्वर रहा खास समस्याटा चेस्टर सिम्पटम्स गुड़िक 7 ରୁ 10 दिन पर्यंत रोची जोटा निश्चय अभिभावक क्षेत्र में व्यतिव्यस्त होवार संभावना बहुत अधिका थाए तृतीय जिनस जोटा सार गुरुत्व कले जो एंटीबायोटिक व्यवहार समस्ते भावती जो गोटे एंटीबायोटिक व्यवहार करदे खास कफटा शीघ्र ठीक हो किंतु वायरल इन्फेक्शन क्षेत्र में यह पूरा उल्टा कारण गोटे भूताणु जनित समस्या तापाई एंटीबायोटिक कौन रोल नहीं तेणु एंटीबायोटिक मुख्यतः डाक्तर माने प्रारंभिक पर्यायर दियंते नहीं चतुर्थ जिनस है जोटा धैर्य कारण यहाँ जेहेतु सीजनाल फ्लू यहाँ प्राय समस्त को हम तथ्य कौच जे प्रति 15 ରୁ 20% आमर जो जन अच्छा समस्ते वर्ष को थरे ना किसी इन्फ्लुएंजा जनित इन्फेक्शन रे अफेक्टेड हुए इवन विश्व स्तर जो देखिए 6.5 लाख लोक इन्फ्लुएंजार इन्फेक्शन भी मृत्युवरण कर तेणु ये इन्फ्लुएंजा इन्फेक्शन जोटा H3N2 इन्फेक्शन कहती बहुत कमन बर्तमान जो सीजनाल चेंजेस बहुत होची आमर एनवायरमेंटल चेंजेस होची ए इन्फेक्शन गुड़िक बढ़ुची छोट छुआ मान क्षेत्र में बेसी होची जो कोविड संक्रमण है जोटा विगत 4-5 वर्ष तले आम देखीचे तापर आमर पैनिक हबार सिचुएशन आम अभिभावक क्षेत्र में बहुत अधिका देखा जाउची आ सार जयंती कहते आम माइक्रो फैमिली तेणु अभिभावक मैंने पैनिक हबार दृष्टांत बेसी दिशुची तेणु बहुत जल्दी जो आम घरोई चिकित्सा कथा कहतु कि धैर्य रखा अभिभावक को आपण मान भले डॉक्टर माने टिके तांको परामर्श देवा आवश्यकता रहूछि कि नहीं टिके ऑब्जर्वेशन रहिबार आवश्यकता रहूछि कि नहीं कारण प्रथम दिन जेतबे आसुछंती कोन प्रकार संक्रमण होई बा संक्रमित होई के पिला आसुछंती से क्षेत्र रे अभिभावक को टिके धैर्य धरिया पई ऑब्जर्वेशन रखिया पई ना संगे संगे आपण माने मेडिसिन प्रेफर करंती छोट छोट पिला मान देखु मु आगु भी कहिछि लक्षण गुड़िक मुख्यतः गोटे दिन पर्यंत आपण घरोई चिकित्सा जहाँ सार कहले कि आमर जहाँ
प्रारंभिक सिम्पटोमेटिक ट्रिटमेंट आम कहूँ जमी ज्वर हेले पारासीटामोल देवे कि थंडा हेले जो एंटी एलर्जिक सेट्रिजिन पर्यटन दे पारे जोड़िकर कौन बेसी किसी कुप्रभाव ना से घर चिकित्सा मध्यम करेंगे किंतु केतेबेले शिशु को डाक्तर परामर्श करेंगे जितेबाला शिशुटी निश्वास नबार असुविधा लगुच आप देखुं रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो निश्वास नहीं पारना घड़घड़ हो कि लगुच से छाती में कफ रही संभावना अच्छी ज्वर बहुत दिन पर्यंत रोचे 2-3 दिन पर्यंत ज्वर रोचे भूताणु जनित समस्या गोटे 2 दिन पर्यंत ज्वर रु बर्तमान देखा 2-3 दिन ज्वर रहा खास बहुत दिन रोचे जदि 4-5 दिन पर्यंत खास परसिस्टेंट रोचे छुआर निश्वास नबार असुविधा हो चेस्ट इंड्रोइंग हो छाती भितर जो छाती आप देखुं दबी जाऊँगी निश्वास नेला बेले रेस्पिरेटरी रेट अधिका रोचे निश्वास प्रश्वास अधिका रोचे कथा कही पानी ताले डाक्तर परामर्श नियंतु सेटा 2 दिन हो पारे 3 दिन हो पारे किंबा पेशेंट जदि छोट छुआ जदि ड्राउजी हो जाउची जो माने छोट छुआ अच्छा क्षीर पीउछन्ति माटू जदि क्षीर एडिक्वेटली पीउ नांती ताहले डाक्तर परामर्श नियंतु आ बड़ लोकंक क्षेत्र में आम किसी समय अधिका धैर्य रखिपर कारण आप घरोई चिकित्सा मध्य आम जाचे भूताणु जनित समस्या 2-3 दिन पर्यंत परसिस्टेंटली रहे तापरे जदि बैक्टेरियल इन्फेक्शन हुए जोड़ा कि आम ब्लड टेस्ट द्वारा जानू आडल्ट मानकर छोट छुआ मान क्षेत्र में टेस्टिंग कराए ब्लड सीबीसी टेस्ट कराए बेले बेले एक्सरे कराए डाक्तर स्टेथो पकईकि देखते छाती में कफ अच्छी कि ना छाती में श्वासर लक्षण अच्छी कि ना से अनुजाई तदनुजाई चिकित्सा कराए तेणु 2-3 दिन भितर आप जदि छोट छुआर उपशम होनी से जदि एक्टिविटी तार कमी जाऊँगी धीरे धीरे ड्राउजी हो जाऊँगी कि खाऊ ना निश्वास नबार असुविधा होची डाक्तर परामर्श नियंतु कि प्रथम 2 दिन पर्यंत आप चिकित्सा बिना चिकित्सा कि घरोई चिकित्सा रहिले भी कौन से पैनिक होवार संभावना बहुत कम रोचे। तो निश्चित भाव आपंकर पूरा लाइन यहाँ बुझा पड़ुछि बा दर्शकों को आम बुझे पारिबा जे संगे संगे आपण जदि कौन प्रकार रोगर वशवर्ती होउछन संक्रमण आपण वशवर्ती होउछन संगे संगे डाक्टर पाखु जिबा पूर्व किछि दिन पिलांको ऑब्जर्वेशन रखंतु जदि पिलाटी असुस्थ अनुभव करुछि अत्यंत भाव में जितेबाला से बुला खेला बंद कर दउछि बांती करुछि बा अन्य कौन प्रकार समस्यार सम्मुखीन होउछि ताहले डाक्टर पाखु जानतु। सर आउ गोटे कथा कहतु जे कफ सिरप जहाँकि वर्तमान घातक साब्यस्त होइछि किछि क्षेत्र में आम देखुछे जे कफ सिरप निशा सेवन पर व्यवहार करा जाउछि किछि क्षेत्र में निद्रा पर भी व्यवहार करा जाउछि युवपीढ़ी माने अधिक ए कफ सिरप रे यूज करुछंती एवं ए कफ सिरप जेमती आपण कोल्ड ड्रिप कथा कहले ए कफ सिरप रो जो व्यवहार रहुछि मान रहुछि जहाँ फल छोट छोट शिशुओं घातक साब्यस्त होछि तेणु ए कफ सिरप को बैन करा जिबा केते आवश्यकता आपण अनुभव करुछंती। देखो कफ सिरप के बैन करा पारे कहीं गोटे मेडिकामेंट से आपंकर औषध व्यवहार अच्छी कि भीतर जो कंपोजिशन अच्छी जमी आप कहते डीईजी कि एथिलीन ग्लाइकोल एगुड़िक नॉर्मल कफ सिरपर कंपोजिशन नुहे कि एक्चुअली ग्लिसेरिन सॉल्वेंट गोटे दरकार जो कि औषध गुड़िक मिसा जाए और कफ सिरप दे जाए से ग्लिसेरिन रहा कथा किंतु असाधु व्यवसायी भितर डाइथेल ग्लाइकोल कि एथिलीन ग्लाइकोल मिसाउछन्ति कारण से सस्ता पड़ुछि ताठू बहुत कम पड़ुछि तेणु यह मान गुड़िक चेकअप कर दरकार अच्छी सरकार दायित्व अच्छी आम जो मैंने अभिभावक कहतु कि डाक्तर हूँ से निश्चय तार कंपोजिशन उपर देखा दरकार अच्छी जमी मुझे आगुरी कहती 0.1% मात्र डीज आम बॉडी सुइटेबल छोट छुआ मान क्षेत्र जेहेतु बॉडी सरफेस एरिया बहुत कम तेणु यहाँ बेसी घातक हम आउ जो द्वितीय जिनस कथा कहले आप निशा द्रव्य हिसाब से बेसी व्यवहार करें देखिए ओडिशा बहुत समय कफ सिरप जबत होगुड़ी जो आल्कोहल कंटेंट रोचे जोटा कि तार सॉल्वेंट हो पारे डीजी कि एथिलीन ग्लाइकोल एटा आल्कोहलिक कंटेंटा तो यहाँ नवा द्वारा छोट छुआटे भी शोई पड़े और जो मैंने आडल्ट ताकू अपव्यवहार कर निशा हिसाब से व्यवहार कर बहुल परिमाण व्यवहार कर सो दैट निद हम और निशा हबार व्यवहार करते कि परवर्ती पर्यायर निशा हवा सहित जो कुपरिणाम आप देखो छोट छुआ मान जहाँ कुपरिणाम अच्छी आडल्ट क्षेत्र में से हबार संभावना थाए कि बॉडी सरफेस एरिया ओजन अधिका था हेतु से प्रोलंग ड्यूरेशन हुए कि छोट छुआ मान बहुत जल्दी हुए जदि आप कौन इन्फेक्शन हो सपोज आप कौन भाइराल इन्फेक्शन होती कि बैक्टेरियल इन्फेक्शन होती सबसाइड करने कफ सिरप दौरान तुरंत से गुड़िक किडनी उपर आफेक्ट हो किडनी फेलियर हबार संभावना थाए आडल्ट क्षेत्र में से परवर्ती पर्यायर प्रोलंग ड्यूरेशन पर्यंत हो जाए तेणु या प्रति निश्चय समस्त ये रहा सचेतनता दरकार अच्छी सतर्कता दरकार अच्छी गोटे कथा जे बहुत सहजरे कफ सिरप गुड़िक मिल जाउथवा जोगु युवपीढ़ी माने यार बशवर्ती होउछन निशा सेवन पे याको व्यवहार करछन एथि पे किछि गाइडलाइन आवश्यकता आपण अनुभव करछन्ते
निश्चय जेकोसी भी कफ सिरप डाक्तर को परामर्श अनुଯାयी ना दरकार अच्छी आम जेहेतु सबू जिनस आम बर्तमान जापरु आइदर यूट्यूब देखूँ कि कौन सोशल मीडिया आप जापे तार कंपोजिशन उपर आप ध्यान देवा दरकार अच्छी केते कौ कंपोजिशन अच्छी डाक्तर सहित आप परामर्श करें कौटार इंडिकेशन कौन अच्छी कि ना जमीक आप कहते युव वर्ग या अपव्यवहार कर तेणु कफ सिरप जो मान्यता उपर सरकार गुरुत्व दिंतु ता सहित यार कटकणा लगुच केवल डाक्तर परामर्श अनुଯାयी जो मैंने अपव्यवहार कर लार्ज स्केल व्यवहार कर माने कफ सिरप जोटा 5 ରୁ 10 ml नॉर्मली पिया जाए से बोतल बोतल पिउचंदी निशा होगा कारण से जो अल्कोहल परसेंटेज अच्छी परसेंटेज अधिका रहिले तेणु ए बाबद निश्चिंत कौन प्रकार कटकणा आवश्यकता रहुछि। मो शेष प्रश्न आयुर्वेदिक विशेषज्ञ डॉक्टर धनेश्वर बलैर सिंह पाखु जावाक चाहिए सर कौन कहे आम दर्शकों को जे आयुर्वेदिक माध्यम आप तो अनेक किसी कथा कहले एगुड़िक आम घरे व्यवहार कर पिलाटी को सुस्थ कर शेष परामर्श कौन रहा आम दर्शकों को? थंडा काश ये हूँ गोटे ऋतु संधि भितर हुए आपड़ मुझे कहली जे वर्षा जाऊँगी शीत आसूची ये भी जो टी सार कहते जे अत्यधिक गरम होची एवं वर्षा होची तेणु ये जो परिवर्तन होची मनीष शरीर में से ये परिवर्तनटा देखा दिए। हाँ नहीं टिके आयुर्वेदिक प्रचार प्रसार आवश्यकता सार अनुभव करुछंती कि आपण किछ समय पूर्व आलोचना करुथिले जे 1200 ख्रीष्टाब्द रे प्रबल व्यवहार होता जिते राजा राजुड़ा समय थिला एबे भी आम जगन्नाथ संस्कृति आयुर्वेदिक उपचार व्यवहार रही आयुर्वेदिक प्रचार प्रसार अभाव रोचे कहीं लोके आयुर्वेदिक को एते प्रिफर करूना मैडम यहीटा हूँ 5000 वर्ष पूर्वे यहीटा हूँ आमर वैदिक माने गोटे होलिस्टिक अप्रोच थिला एवं एटा ओनली चिकित्सा व्यवस्था थिला सेते बेले प्रत्येक लोक यही जिनस को आमर भारतीय संस्कृति व भारतीय दर्शन सहित जोड़ी होता प्रत्येक राजा राजुड़ा समय चिकित्सा से राजवैद्य बा कविराज मानक से नियोजित करते जो सेतबेलर शासक बा राजा मानक प्रोत्साहन थिला 1200 ख्रीष्टाब्द पर जिते आसिले माने मुस्लिम रूल्स बा मुगल शासन आरंभ है 1200 ख्रीष्टाब्द पर से मैंने चेष्टा कले जे भारतीय मान को भारतीय को शासन करने यांकर भाषा संस्कृति दर्शन विज्ञान उपर आगे लोप करवा कुठारघात करवा 1200 अग्रगति फल आमे धीरे धीरे क्रमशः आमे जो भली ढंगरे आधुनिक हेउछे टिके मैडम आ गुटे मु 1757 रे पलासी युद्ध पर ब्रिटिश शासन आरंभ हला ब्रिटिश शासन समय आम 1947 मसीहा पर्यंत धरी निया जाऊ दीर्घ आमे केते 1200 रु ये हला केते 700 वर्ष आमे रहिले पराधीनता कबल रे तेणु सेठी देखंतु आमर भाषा आमर संस्कृति आम चिकित्सा विज्ञान को सब लोप कर दियाला अत्याचार कराला बहुत जगह पोथी पढ़ी दियाला विभिन्न जो ट्रेडिशनल हिलर मान को मारी दियागला तेणु यही मॉडर्न चिकित्सार आधुनिक चिकित्सार आरंभ है मत आम ए किछि दिन पूर्व 10 आयुर्वेद दिवस विश्व आयुर्वेद दिवस पालन कले सेप्टेम्बर 23 की विश्व आयुर्वेद दिवस माने आयुर्वेद डे पालन कले बिल्कुल तेणु आपन बंधु पचार 2014 कहीं 10 मई 10th आयुर्वेद डे कहीं है से कहली 2014 वर्ष पर माननीय नरेंद्र मोदी यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आसिया पर ये भारतीय चिकित्सा व्यवस्था को यथेष्ट गुरुत्व देले तेणु भारतीय चिकित्सा व्यवस्था को आउ टिके अग्रगति करबा आउ टिके प्रमोशन करबार आवश्यकता निहाती दरकार यार कौन सी राजाश्रय बा पॉलिटिकल प्रोत्साहन बिना कौन सी विज्ञान बा कौन सी दृष्टि नहीं केबे बिल्कुल तेणु यथेष्ट प्रचार प्रसार दरकार एवं पॉलिटिकल जो राजनीतिक अच्छा से यथेष्ट गुरुत्व देवा दरकार। सर बहुत बहुत धन्यवाद दीर्घ समय धरिक आप आलोचना कले आम सहित प्रोफेसर डॉक्टर श्रीकांत धर भेषज विशेषज्ञ जोड़ी होते आम सहित डॉक्टर धनेश्वर बलियार सिंह आयुर्वेदिक विशेषज्ञ जोड़ी होते समय सरी बर्तमान मुद्दा को ये रखुछु नमस्कार।